गरज चमक के साथ मावठे की हो रही बारिश से किसानों के चेहरे खिल गए। ये बेमौसम बरसात रबी के सीजन में फसलों के लिए अमृत साबित होगी। गौरतलब है कि अधिकांश किसान इन दिनों खेतों में फसल की सिंचाई कर रहे हैं, जिन्हें बारिश से राहत मिलेगी। इसी के साथ फसलों में पाला लगने का खतरा भी काफी कम हो गया है। जिले भर में राज्य शासन के द्वारा खरीदी जा रही धान ओपन कैंप में रखे होने और बचाव के इंतजाम नहीं होने से बेमौसम बारिश के कारण हजारों टन धान भीग गई, जबकि मौसम विभाग ने पूर्व में ही 28 और 29 दिसंबर को गरज चमक के साथ बारिश की चेतावनी जारी कर दी थी। इसके बाद भी प्रशासन सतर्क नहीं हुआ और किसानों के साथ खरीदी केंद्रों में रखी सरकारी हजारों टन धान भीग गई।